तारपा नृत्य से गुरु जी का यहाँ पर स्वागत आदिवासी समाज बांधव की ओर से हो रहा है। जवाहर तालुके के कन्नड़ गांव से आया हुआ यह तारपा नृत्य यहाँ पर कन्नड़ गांव से आया हुआ अलीगढ़ जिले के आदिवासी बांधवों का तारपा नृत्य यहाँ पर चल रहा है। बड़े उत्सुकता से यहाँ पर राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार माननीय द्रौपदी जी मुर्मू का स्वागत यहाँ पर हो रहा है। तारपा देकर यहाँ पर उनका स्वागत और आदिवासी पगड़ी यहाँ पर उनको आदिवासी समाज का यहाँ पर आदिवासी समाज द्रौपदी जी का स्वागत तारपा नृत्य करके कर रहे हैं। आदिवासी जिला पालघर जिला इस जिले से कन्नड़ गांव से आए हुए यह तारपा नृत्य यहाँ पर द्रौपदी जी मुर्मू जी का स्वागत यहाँ पर तारपा नृत्य से हो रहा है। मंच पर उपस्थित सभी मान्यवरों का भी स्वागत आदिवासी समाज के पगड़ी पहनाकर यहाँ पर डॉक्टर अशोक जी उइके, डॉक्टर संदीप जी ध्रुवे यहाँ पर कर रहे हैं। माननीय भारती जी यहाँ पर उनका स्वागत कर रही है। अब यहाँ पर मोखाड़ा से आया हुआ तारपा नृत्य उत्तम सत्र से यहाँ पर स्वागत करेगा। मोखाड़ा आया हुआ आदिवासी नृत्य पालघर जिले से माननीय प्रेम है। पालघर जिले से उनको पता है कि कैसे करना है। मोखाड़ा गांव से आया हुआ है आदिवासी नृत्य आदिवासी कला पथक घोषाली गांव से आया हुआ यह तारपा नृत्य यहाँ पर माननीय द्रौपदी जी मुर्मू इनका स्वागत कर रहे हैं। पहली बार इस देश में राष्ट्रपति के उम्मीदवार माननीय द्रौपदी जी मुर्मू जी को आदिवासी उम्मीदवार पहली बार चुना गया है। इसका आनंद संपूर्ण देश में जैसा है वैसे महाराष्ट्र के पालघर जिला जो आदिवासी जिला है उस जिले में भी नृत्य का सादरीकरण इंडिया के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार माननीय द्रौपदी मुर्मू जी के स्वागत के लिए आदिवासी समाज को उत्सुकता से स्वागत यहाँ पर किया जा रहा है। यहाँ पर कन्नड़ गांव से जवाहर पालघर जिले आदिवासी लोग से आया हुआ है आदिवासी ढोल नृत्य का सादरीकरण यहाँ पर किया जा रहा है। आप देख रहे हो कि आदिवासी समाज से उत्स्फूर्त स्तर पर यहाँ पर स्वागत किया जाता है। अब यहाँ पर सलामी देकर माननीय द्रौपदी जी का स्वागत किया जाएगा। आप देख रहे हो कि यहाँ पर सिंह आदिवासी समाज के जंगल में रक्षण करने वाला आदिवासियों का भगवान जिसे हम कहते हैं ऐसा यहाँ पर है साथ में। और इनसे एक बार मोखाड़ा से पालघर जिले के मोखाड़ा से आया हुआ आदिवासी कला पथक ढोल नाच भारत माता का यहाँ पर द्रौपदी जी का स्वागत करते हुए भारत माता की भारत माता की
रहा है, एक छोटा बच्चा यहाँ पर सलामी दे रहा है। भारत माता की वंदे वंदे। यहाँ पर हो रहा है, बैठ जाओ सब, बैठ जाओ। श्रीमतिया वाघाच्या जागेवर वाघ जा। क्रांती सूर्य बिरसा मुंडांचा।